इस कटे हुए पेड़ के हिस्से से कुछ बना के दिखाओ। इस लड़के को चैलेंज दिया जाता है। फिर क्या वो लग जाता है अपने काम पर। फिर जो इस लड़के ने बना के किया तैयार, उसे जानने से पहले अगर आप भी हमारी तरह हिंदुस्तान से हो और इस तिरंगे का सम्मान करते हो तो अपने तरफ से वीडियो को एक लाइक कर देना। जब तक ये बना रहा है तब तक वीडियो में बने रहें। और हाँ, आखिर में जो बनेगा उसे देख के चौंक जाओगे।